प्लान्स तो काफी है, प्रे यही कर रही हूँ कि कोरोना बस हमारी जिंदगी से हमेशा के लिए चले जाए। हम हमेशा पार्टी करते रहते हैं, बाहर जाते रहते हैं, बट 2020 वाज समथिंग कि हम लिमिटेशंस में कैसे एंजॉय करें, हमने वो सीख लिया। हैप्पी न्यू ईयर। न्यू ईयर की अगर मैं बात करूँ, 2022 आने वाला है, 21 जाने वाला, तो क्या प्लान्स हैं आप लोग के न्यू ईयर को लेकर? प्लान्स तो काफ़ी है, प्रे यही कर रही हूँ कि कोरोना बस हमारी ज़िंदगी से हमेशा के लिए चले जाए, ताकि हम जब अगले साल न्यू ईयर सेलिब्रेट करें तो अच्छी तरह से कर सकें, रिस्ट्रिक्शंस ना हो, इतना जो डर एंड पैनिक है जो होना भी चाहिए। आई थिंक पीपल शुड बी वेरी केयरफुल, दैट्स अ मैसेज टू ऑल ऑफ यू कि इन्जॉय कीजिए लेकिन थोड़ा संभल के। 2019 के बाद धीरे धीरे जो पार्टी की जो एक्साइटमेंट है ना, वो धीरे धीरे आ रही है, बिकॉज यू नो हम सीख रहे हैं किस तरह से ये नॉर्मल ये सिचुएशन को एंजॉय करना। तो सेफ्टी को ध्यान में रखे हुए ये सारी चीज़ें की जा रही है, एंड मैं भी यही सलाह दूंगा कि भाई आप सब जो भी है सेफ्टी मेजरमेंट के साथ एंजॉय करें। ओके, न्यू ईयर की अगर मैं बात करूँ, अगर गए हुए सालों की मैं बात करूँ, सबसे ज़्यादा यादगार आपको कौन सा वाला साल लगता है और क्यों? आई थिंक हर साल मेरे लिए यादगार है, बिकॉज हर साल कुछ अलग किया है, कभी फैमिली के साथ बाहर गए, कभी पार्टी की है। आई थिंक ईच ईयर आई एंजॉय विद माई फ्रेंड्स एंड फैमिली, सो हर साल स्पेशल है मेरे लिए। स्पेशल आई थिंक 2020 का न्यू ईयर काफ़ी स्पेशल था, बिकॉज यू नो मैं अपनी बिकॉज इट वॉज लाइक काफ़ी हम हमेशा पार्टी करते रहते हैं, बाहर जाते रहते हैं, बट 2020 वाज समथिंग कि हम लिमिटेशंस में कैसे एंजॉय करें, हमने वो सीख लिया। तो दैट इज समथिंग स्पेशल दैट आई विल रिमेंबर। इस बार के क्या प्लान्स हैं जो अब आने वाला है 2022? ऑनेस्टली कोई प्लान्स नहीं है, जस्ट गोइंग विद द फ्लो। आई मीन अभी फिलहाल तो हम रोज शूट कर रहे हैं, लेकिन आई थिंक आई विल प्रोबब्ली स्पेंड इट विद माय फैमिली। ओके, आप क्या कुछ कहना चाहेंगे? सेम विद द फैमिली, प्लान करने के लिए समय नहीं है एक्चुअली, तो लेट्स गो विद द फ्लो। ओके, लास्टली एक न्यू ईयर विश दे दीजिए आप लोग के दोनों के नाम के साथ में, रियल नेम के साथ में। श्योर, ऑफ कोर्स, दिस इज करण एंड इशिता विशिंग ऑल द व्यूअर्स ऑफ टेली मसाला हैप्पी न्यू ईयर। हैप्पी न्यू ईयर।